जो भी हम करते वो करते कमाल है, माइक पे बोले तो बातें बवाल है, दुनिया में पावर की ऐसी मिसाल है, चलता जो आगे तो पीछे निशान है। ये माइक पे बोले तूफान है, भर देते सपनों में जान है, माइंड में लॉजिक का बल्ब जला के सिखाया कि सब कुछ आसान है, सिखाया कि सब कुछ आसान है। और ये तो क्या रहेगा? अच्छा, और भी लिखा है आपने? अरे एक मिनट, सुनो सुनो, और भी है। आधा है, आधा वो है। तो सिखाया कि सब कुछ आसान है, चिल्लाओ कि सब कुछ आसान है। अब अगली 4 लाइनें ऐसा होगी, मैं कुछ बोलूँगा फिर जैसे हाथ उठाऊँ तो आप सब एक साथ आसान है बोलना, तो लाइक राइम करेगा वो। ये कुछ अलग ट्राई किया है। खुद का कोई बिजनेस में सक्सेस, हिम्मत दिखाना, तुम गिर गिर के सीखोगे, सीख के जीत को पाना।